फिजियोथेरेपी सिर्फ मसल पेन या फ्रैक्चर के लिए नहीं है, कुछ ऐसी कंडीशंस में भी काम करती है जिनके बारे में लोग सोचते भी नहीं। जॉ क्लिकिंग (TMJ) डिसऑर्डर, स्पेशल जॉ मोबिलिटी एंड रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस से राहत। वर्टिगो आफ्टर ईयर इन्फेक्शन, वेस्टिबुलर रिहैब थेरेपी बैलेंस इंप्रूव करता है। क्रॉनिक कॉफ पेन, चेस्ट फिजियोथेरेपी एंड ब्रीदिंग टेक्निक से कंफर्ट मिलता है। कॉन्स्टिपेशन, पेल्विक फ्लोर थेरेपी, पेल्विक स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस डाइजेशन और बाउल फंक्शन में मदद करते हैं। कंकशन रिकवरी बैलेंस, कोऑर्डिनेशन एंड नेक थेरेपी से फास्टर हीलिंग पॉसिबल। PU फिजियोथेरेपी एंड आयुर्वेदा, हीलिंग बियॉन्ड लिमिट्स।